जब पांचवें भाव का स्वामी पांचवें भाव में यानी कि फिफ्थ हाउस में ही होता है, तब पहले बच्चे के आने के बाद आपके जीवन में खुशी और क्रिएटिविटी की पूरी लहर आ जाती है। आप अपने प्यार, हॉबीज और पर्सनल इंटरेस्ट में अधिक इन्वॉल्व हो जाते हैं। बच्चे के साथ खेलना, गाना, ड्राइंग करना, कुछ भी क्रिएटिव एक्टिविटीज करना अब आपकी डेली रूटीन का हाईलाइट बन जाता है। आपकी नर्चरिंग और केयरिंग एनर्जी अब लोगों को आपकी साइड ज्यादा अट्रैक्ट करने लगती है। घर का माहौल प्लेफुल और वाइब्रेंट बन जाता है।